हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू कोचिंग हब्स। मेरा नाम है अंजलि। आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत खास है क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप टाइपिंग का सर्टिफिकेट गेन कर सकते हो या फिर आप अपनी टाइपिंग की स्पीड को भी इंक्रीज कर सकते हो। तो बहुत ही सिंपल है। मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से एक वेबसाइट की मदद से आप अपनी टाइपिंग की स्पीड को काफी हद तक बढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है, जैसे आप 10th पास है, 12th ग्रेजुएट या फिर आप अगर हाउस वाइफ भी है तो भी आप इसको कर सकती हैं आराम से। तो इसमें क्या होता है, आपको सर्टिफिकेट मिलता है, आपको एक एग्जाम देना होता है, टेस्ट देना होता है और तुरंत बाद उसके आपको सर्टिफिकेट मिल जाता है और ये सर्टिफिकेट आप कहीं भी प्रूफ के तौर पे लगा सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूले, उससे आपको आने वाले हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहेगी। तो गाइस, सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है typing.com, ठीक है। उसके बाद आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे www.typing.com, ठीक है। उस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज खुल के आएगा, आप देख सकते हैं। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से साइन अप कर सकते हैं टॉप पे जाके, ठीक है। स्टूडेंट्स लॉग इन कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी तरीके से आप यहाँ पर लॉग इन कर पाएंगे। आपको कुछ भी नहीं करना है, अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है। उसके बाद आप आराम से उसको साइन अप कर पाएंगे। उसके बाद क्या होगा, जैसे ही आप साइन अप करेंगे आपके पास इसी तरीके का एक पेज खुल के आएगा, ठीक है। तो ये आप कर सकते हैं यहाँ से। और जैसे मैं यहाँ से कर लेती हूँ साइन अप फ्री, ठीक है। तो उसके बाद अगर मैं अपने गूगल से साइन अप करती हूँ तो कुछ इस तरीके का पेज खुल के आता है। तो ये है, ये मैं पहले यहाँ पे साइन अप कर चुकी हूँ, तो इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है। तो इसमें क्या करना है, बहुत ही क्रिएटिव वेबसाइट है। इसमें आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि अगर आप बिगिनर हैं तो आप बिगिनर लेवल पे कर सकते हैं टाइपिंग, इंटरमीडिएट लेवल पे भी कर सकते हैं और एडवांस लेवल पे भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से काफी अच्छी वेबसाइट ये दी गई है जिसमें आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा। इसमें आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर जाके स्टार्ट में क्लिक करना है। तो आप देख पाएंगे इसका एक ट्यूटोरियल आपको मिल जाता है फ्री में, वो आप देख सकते हैं। उसके अलावा क्या करना है, टेस्ट में क्लिक करना है, ठीक है। जब भी आप अपनी टाइपिंग को जैसे आप टाइपिंग करते हैं, आपको सर्टिफिकेट चाहिए तो आप टेस्ट पे जाके क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। इसके लिए क्या होता है, टेस्ट के भी बहुत सारे लेवल होते हैं, जैसे आपको 1 मिनट का टेस्ट चाहिए, 3 मिनट का चाहिए, 5 मिनट का चाहिए, इस तरीके से टेस्ट का लेवल होता है। तो आपको क्या करना है, जैसे आप क्या करेंगे, 1 मिनट का टेस्ट देना चाहते हो तो स्टार्ट टेस्ट कर देंगे, ठीक है। जैसे ही आप स्टार्ट टेस्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने इस तरीके का पेज खुल के आएगा। ये चीजें आपको लिखनी है यहाँ पर सेम, और ऐसे आप अपना टेस्ट दे पाएंगे। जैसे ही आप इसको लिख लेंगे, जितना भी लिखेंगे 1 मिनट कंप्लीट होगा तो आपका ये पेज जो है बंद हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से इसमें टाइपिंग करनी होती है और लास्ट में आपको उसके रिगार्डिंग सर्टिफिकेशन मिल जाता है। तो काफी अच्छा टेस्ट है, अगर आप अपनी स्पीड को बढ़ाना चाहते हैं तो इसको कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि सर्टिफिकेट कैसे मिलता है। जैसे मैंने यहाँ पर एक डेमो के लिए यहाँ पर टाइपिंग करी थी अभी, और उसके लिए अगर मैं यहाँ पर सर्टिफिकेट लेना चाहती हूँ तो मुझे इस तरीके से यहाँ पर सर्टिफिकेट दिखाई देता है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ठीक है। ये मेरा सर्टिफिकेट है 1 मिनट। ये मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए यहाँ पर लिया हुआ है सर्टिफिकेट, ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ कि यहाँ पर सर्टिफिकेट जेन्युइनली मिल रहा है, ठीक है। तो दैट्स इट, अभी के लिए बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।